शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। देखती आंखों सुनते कानों को मोहम्मद इरफान की तरफ से सलाम कबूल हो। सर्दियों की आमद है, मौसम की तब्दीली हो रही है। हर कोई बुखार, नज़ला, जुकाम, खांसी की वजह से परेशान है। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी लाया हूँ। ये कावा है, ये पाकिस्तान में बनता है, बहुत ही ज़बरदस्त है। इंशाल्लाह आप इसको यूज़ करेंगे। जैसे मौसम की तब्दीलियाँ, बुखार, घुटनों में दर्द, इन हर चीज़ के लिए मुफीद है। आपको खांसी होने से बचाएगा, आपको नज़ला जुकाम हर चीज़ से जो बीमारियाँ सर्दी में लगती हैं उनसे बचाएगा इंशाल्लाह। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह ज़रूर अफाका होगा। जिन चीज़ों की मुझे ज़रूरत है वो मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल इसके लिए हमें जो चीज़ ज़रूरत है ये है मुनक्का, यानी कि बड़ी किशमिश। ये एक होती है छोटी किशमिश, ये बड़ी किशमिश आपने लेनी है। ये मुनक्का है, बड़ी किशमिश, ये 5 से 6 दाने हैं। ये है बड़ी इलायची, ये 2 मैंने दाने लिए हैं। ये है मलट्ठी, ये बहुत ही ज़बरदस्त है, इसके मैंने 2 पीस लिए हैं। ये है दारचीनी, ये भी गले के लिए बहुत मुफीद है, इसके मैंने 2 पीस लिए हैं। ये मिश्री है, मिश्री ऑप्शन है इसके अंदर। अगर हनी में मैं डालता हूँ, लेकिन मिश्री इसके अंदर मैं लाजमी डालता हूँ। मिश्री से ये गले को क्लियर कर देता है, साफ़ कर देते हैं। लेमन इसके अंदर यूज़ होगा। बिल्कुल छोटा सा पीस अदरक का मैं इसके अंदर यूज़ करूँगा। अदरक घुटनों के दर्द के लिए, हड्डियों के दर्द के लिए बहुत ही मुफीद है, जोड़ों के दर्द के लिए। और इसके अंदर ये चाय की पत्ती, चाय की खुली, मैं इसके अंदर खुली डाल रहा हूँ। अगर आप चाहें तो इसके अंदर टी बैग भी डाल सकते हैं। इसके अंदर खुश्क धनिया जाएंगे साबुत वाले, ये भी बड़ी ज़बरदस्त है घुटनों के दर्द के लिए, पेट के दर्द के लिए बहुत अच्छी है। इसके अंदर सौंफ जाएगा, इसके अंदर हनी यानी कि शहद जाएगा। अब मैं ये आपको बनाने का तरीका बताता हूँ। तो 3 कप मैंने पानी लिए है। पैन को मैंने चूल्हे पर चढ़ा दिए है। आँच मैंने हल्की कर दी, ज़्यादा मेरे पास आँच ज़्यादा तेज़ नहीं है, हल्की आँच है। अब मैं इसके अंदर जो चीज़ ऐड करने लगा हूँ ये है सौंफ। ये सौंफ मैं इसके अंदर ऐड कर लूँगा। ये खुश्क धनिया इसके अंदर मैं ऐड कर लूँगा। चाय की पत्ती इसके अंदर मैं ऐड कर लूँगा। उसके बाद मुनक्का मैं ऐड कर लूँगा, अदरक ऐड कर लूँगा, दालचीनी की 2 पीस ये ऐड कर लूँगा। सॉरी, मलट्ठी की वो मलट्ठी थी, ये दालचीनी है 2 पीस, ये दालचीनी की ऐड कर लूँगा। इसके अंदर मैं मिश्री भी ऐड कर लूँगा। बड़ी इलायची को मैंने अंदर से खोल के इसके सीड्स मैंने अलग करके इसको मैं ऐड कर लूँगा इसके अंदर। अब मैं इसको कुक करूँगा थोड़ी देर, जब ये अपना कलर छोड़ देगा फिर मैं आगे आपको दिखाता हूँ। देखें दोस्तों, ये कहवा रेडी है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर मज़ा आएगा और अफाका होगा। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, जोड़ों के दर्द का आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे। इसको मैं आपको प्रेजेंटेशन का इसको तरीका बता दूँ। इसको मैंने कहवा को मैंने छान लिया था, छान के अब इसको मैं कप के अंदर ऐड कर लूँगा। कप के अंदर डाल के इसके अंदर मैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक हनी ऐड करूँ, क्योंकि इसके अंदर मैंने मिश्री पहले डाली थी। हनी इसके अंदर बिल्कुल मैं कम यूज़ करूँगा हनी का। अब इसके अंदर मैं स्टीर कर दूँगा, मिक्स कर दूँगा। इसके अंदर अब लेमन निचोड़ दूँगा, जो मेरी मर्जी आएगी। बहुत ही कम है मैंने इसके अंदर ये लेमन, मैं इसके अंदर एक लेमन निचोड़ दिया है। दोस्तों मेरे ये अब रेडी है, बिल्कुल पीने के लिए तैयार है। इसको अब मैंने ट्राई किया है, बहुत ही ज़बरदस्त है। मुझे अगली रेसिपी के लिए इजाज़त दीजिएगा। मेरे चैनल फूड ट्यूब को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के आगे ज़रूर शेयर करें। ये हमारी हौसला अफजाई होती है। मैं इस तरह आपके लिए नई रेसिपी लेकर आता रहूँगा। नेक्स्ट वीडियो को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।